Hello friends, आज का हमारा poem है the Lark and the Rook and we'll go through its summary. तो poem start करते हैं. Good night, Sir Rook, said a little lark. The daylight fades, it will soon be dark. Basically, lark is a small pretty bird जो बहुत ही अच्छी pleasant sound निकालती है. And rook is our crow. And हम सब जानते हैं crow का voice कैसा होता है, बहुत harsh होता है. तो यहाँ फर्स्ट टू लाइंस में जो लार्क है वो रुक को कह रही है कि गुड नाइट सर रुक, द डे लाइट फेड्स इट विल सून बी डार्क. तो व्हेन द सन गोज डाउन लार्क विश्ड गुड नाइट टू द रुक टेलिंग हिम दैट इट्स गोइंग टू बी डार्क सून. देन द लार्क कंटिन्यूज आई हैव बार्ड माय विंग्स इन द सन्स लास्ट रे, आई हैव संग माय हिम टू द पार्टिंग डे, सो नाउ आई हेस्ट टू माय क्वाइट नुक इन योन ड्यू मिड यू गुड नाइट सर रुक. फर्स्ट टू लाइन्स में लार्क बोल रहा है दैट आई हैव टेकन माई सन बाथ एंड सैंग प्रेजेस टू गॉड. हिम मीन्स सैंग प्रेजेस टू गॉड. सो नाउ आई हेस्ट, हेस्ट मीनिंग गो क्विक एंड नुक मीन्स द कॉर्नर ऑफ हिज होम. सो नाउ आई हेस्ट टू माई क्वाइट नुक इन योन डिव्यू मिटो गुड नाइट सर रुक. तो बोल रहा है कि अब तो मैं जा रहा हूँ सोने अपने घर में अपने कॉर्नर में इन योन डिव्यू मिटो, यानी कि मिटो मीन्स जो हे का होता है ग्रासलैंड, वहाँ पे वो वेट विद ड्यू है जो रेनी सीजन में या ठंडी के मौसम में जो ड्यू सेट हो जाते हैं, तो ग्रासलैंड में एक ड्यू का लेयर बन गया है. तो उस कॉर्नर में वो जा रहा है वहाँ पे सोने, तो वेट ग्रासलैंड में वो सोने जा रहा है. तो इसमें फिर रुक रिप्लाई करता है, गुड नाइट पोर लार्क सेड हिज टाइटल्ड फ्रेंड विद अ हॉटी टॉस एंड अ डिस्टेंट बेंड. रुक इज़ वेरी प्राउड ऑफ हिमसेल्फ, तो वो बोलता है ओके गुड नाइट पोर लार्क, और वो बहुत सारे एटीट्यूड थ्रो करता है विथ प्राउड वॉइस. वो बोलता है आई ऑल्सो गो टू माई रेस्ट प्रोफाउंड बट नॉट टू स्लीप ऑन द कोल्ड डैम ग्राउंड, दैट आई एम ऑल्सो गोइंग टू गो रेस्ट एंड टेक सम रेस्ट एंड टेक माई स्लीप, बट आई एम नॉट गोइंग टू स्लीप इन दैट कोल्ड डैम ग्राउंड ऑफ योर्स विच इज़ वेट ग्रासलैंड. द फिटेस्ट प्लेस फॉर अ बर्ड लाइक मी इज द टॉप मोस्ट बाउ ऑफ योन टॉल पाउंड ट्री. वो बोल रहा है कि फॉर अ बर्ड लाइक मी, ही इज़ वेरी प्राउड ऑफ हिमसेल्फ, ही थिंक्स दैट ही इज़ द बेस्टेस्ट बर्ड, एंड फॉर अ बर्ड लाइक हिम द प्लेस वेयर ही शुड स्लीप और ही वुड गो टू रेस्ट विल नॉट बी सम कोल्ड डैम ग्राउंड बट द टॉप मोस्ट ऑफ अ टॉल पाइन ट्री. एंड देन लार्क उसको देख रहा होता है. देन द रुक कंटिन्यूज आई ओपन माई आईज एट पीप ऑफ डे एंड सॉ यू टेकिंग योर अपवर्ड वे Trimming your fond romantic dreams and ugly speck in the sun's bright beams, soaring too high to be seen or heard. And I said to myself, what a foolish bird. तो रुक क्या कर रहा है, वो बोल रहा है कि जब मैं सुबह उठता हूँ एंड व्हेन आई ओपन माय आईज आई सी यू दैट यू आर फ्लाइंग अवे सिंगिंग इन योर वॉइस एंड यू आर लॉस्ट इन योर ड्रीम्स एंड यू फील लाइक एंड इट फील्स लाइक दैट आई हैव स्पॉटेड सम अगली टाइनी स्पॉट इन ब्राइट सन्स रे. तो बेसिकली लार्क को बोल रहा है दैट यू आर सो अगली, योर वॉइस इज सो बैड दैट आई हैव टू सी यू लाइक दैट व्हेन आई वेक अप इन द मॉर्निंग. Soaring too high to be seen or heard, and I said to myself, what a foolish bird. The rook continues that he feels that, oh, what a foolish and insensible bird this lark is. He's singing so loudly so that anyone, at least someone, will notice you, but you are very fool. I trod the park with a princely air, I filled my crop with the richest fare. रुक इज सेइंग दैट मैं तुम्हारी तरह ऐसे नहीं गाते हुए उड़ते हुए जाता हूँ, मैं तो अच्छे खासे शांत से पार्क में अच्छी फ्रेश एयर ब्रीद करता हूँ. आई ट्रोड द पार्क विद अ प्रिंसली एयर, आई फिल माई क्रॉप विद द रिचेस्ट फेयर. फेयर मीन्स फूड एंड क्रॉप मीन्स द थ्रॉट. सो आई ईट टेस्टी एंड रिच गुड फूड्स. आई काउंट ऑल डे मिट अ लॉर्डली क्रू एंड आई मेड मोर नॉइस इन द वर्ल्ड देन यू. एंड द रुक इज सेइंग दैट मैं भीड़ भड़ाके वाले इलाकों में जाता हूँ. काउड इज़ बेसिकली द साउंड दैट द रुक और आर क्रो मेक्स, काउ काउ करता है. सो दैट इज़ द साउंड दैट ही मेक्स ऑल डे लॉन्ग एंड ही फील्स दैट ही कैन मेक मोर नॉइस इन हियर. ही मीन्स मोर साउंड देन लार्क, हिज साउंड इज लाउड देन लार्क्स. द सन शोन फोर्थ ऑन माई इबॉर्न विंग, आई लुक्ड एंड वंडर्ड गुड नाइट पुअर थिंग. And then he's saying that, oh, he's so black that when the sunlight falls on those wings, it shines. So when sun shines on my black wing,
And then the rook goes lost and says, "Oh, good night, poor thing." Lark bold, "What a poor thing you are." Then the lark continues, "Good night once more," said the lark's sweet voice. "I see no cause to repent my choice. You build your nest in the lofty pine, but is your slumber more sweet than mine?" So lark, as usual, apni sweet voice mein bolta hai ki, "I don't see any repenting of my choice, or I don't feel sorry for my choices. Although you have built your nest in that lofty pine of yours, which is quite big and tall of the tree, but do you sleep really well like me? Slumber means taking a deep sleep. So do you have that kind of sleep, the kind of sleep that I have? My deep sleep is very sweet to me. You make more noise in the world than I, but whose is the sweeter minstrelly?" So basically bol raha hai ki, although you make more noise in the world, although you have loud voice and more sound, but everyone in the world knows that my voice is more sweet. But whose is the sweeter minstrelly? Whose swinging is more sweet? So friends, I hope you liked this video and you have understood the summary of the poem. If you have any query, you can comment below. And thank you. Please like, share and subscribe. And do not forget to press the bell icon to get notifications. Bye. Toodles.